ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। शुरू करते हैं सवाल जवाब का सिलसिला। इस वक्त हमारे साथ एक कॉलर हैं, सीपी से हैं, मेघा जैन। जी मेघा जी, सवाल पूछिए। जी मेरा सवाल ये है कि हमारा बजट 40-50 लाख का है जी, तो इसमें वास्तु फ्रेंडली बिल्डर नेम बताइए जो 2 BHK या 3 BHK मिल जाए। हमें कपल रहना चाहते हैं परमानेंटली, या प्लॉट ले या फ्लैट सेलेक्ट करें, लैंड जो हो। देखिए इस बजट में अगर आप प्लॉट देख रहे हैं तो सिर्फ फरीदाबाद ही आपका वो प्लॉट वाला सपना पूरा कर सकता है। अदरवाइज अगर आप कोई अपार्टमेंट देख रहे हैं, कोई फ्लैट देख रहे हैं, तो नोएडा एक्सप्रेसवे में इस बजट में आपको अच्छा मिल सकता है। नोएडा एक्सप्रेसवे काफी अच्छे तरीके से डेवलप हो रहा है और जो उसमें ऑप्शंस आ रहे हैं उसमें एप्रिसिएशन के भी चांसेस हैं। तो मेरे हिसाब से इधर नोएडा एक्सप्रेस वे में अगर फ्लैट लें, या अगर आप लोकेशन से थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं तो फरीदाबाद में आपको प्लॉट मिल सकता है जी। अगर बात करते हैं इस बजट की तो इसके अलावा और क्या ऑप्शन मिलते हैं, क्योंकि नोएडा एक्सप्रेस वे की हम बात करते हैं क्योंकि अब सबसे ज़्यादा मुझे लग रहा है लगातार प्रोजेक्ट वहाँ पर अनाउंस होते जा रहे हैं। इसके अलावा द्वारका एक्सप्रेस वे है जो कि लेकिन 5 साल का कम से कम उसमें होराइजन रहेगा। आपके पास न्यू गुड़गांव में जो मानेसर के उधर डेवलपमेंट्स आ रही हैं वो एक अच्छे ऑप्शन रहे। बाकी इंदिरापुरम वगैरह ये तो सेटल्ड हैं इसमें, मतलब मैं जो मैंने एडवाइस किया उनको उस पॉइंट ऑफ से किया कि एप्रिसिएशन भी मिले उनको और एक अच्छा ऑप्शन भी मिले जी। हम बात कर रहे थे ऊंचाई की, क्योंकि ऊंचाई को लेकर होड़ लगी हुई है लगातार। बहुत ऊंची बिल्डिंग और दावे की ये नॉर्थ इंडिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग है, हिंदुस्तान की सबसे ऊंची बिल्डिंग है, एक तरीके से होड़ लग गई है नोएडा, NCR, दिल्ली, सभी जगह पर। लेकिन बात ऊंचाई की नहीं, बात तकनीक की है, बात समय पर पोजिशन देने की। और अपटेक के CEO ने भी यही दावा किया है कि तमाम मुश्किलों चुनौतियों के बावजूद दिल्ली NCR की स्काईलाइन बदलने में वो अहम रोल अदा करने जा रहे हैं। We believe we can find the skilled labor within the country for two reasons. First of all, a lot of ex-Arabic labor and staff has left the UAE and is now in India. Excuse me. We enjoy a very good relationship with all our staff and labor, even the people that have left us, and they are very keen to rejoin us. Second of all, India inherently has good staff, good labor, and if they're managed in the right direction, we are sure they will be the right caliber to deliver this project. India for us is a very important market, and our plans are to be here for a long time. We want to establish ourselves as one of the leaders in the construction industry for the long-term expansion that the Indian market is going to go through. We want to be known in the future as a company that helped in the development of India, because we believe India has a large and very prosperous future, and we're hoping to be here for a long term. If there are more joint ventures, it would have to be for a strategic reason. That partner that we would joint venture with would have to bring something to the table. At the present point in time, between Raheja and ourselves, we feel we have a very strong joint venture. We can actually execute a number of projects all over India, and we do not feel at the present point in time there's any need to bring another party to the table. But there may be in the future reasons why specific projects require specific specialist partners to come on board that offer some advantage to securing those projects or executing those projects. But in the foreseeable future, we do not see any need for that. At the present point in time, our joint venture with Raheja is not only for Delhi and NCR, it is for all of India. All our operations in India will be carried out by Arabta Construction India, which will be in joint venture with Raheja. We are already talking to people about 65, 70, even 80-story buildings within the Indian market. They're already in designs. Arabtek has developed a reputation. We've been around since 1974, and we've developed a reputation for quality and delivery on time. And that is exactly the trades we hope to bring into the delivery of our projects, into the construction industry. When we do projects in India, we're hoping to maintain the same quality and the same reputation we've maintained in delivering on time. So yes, hopefully you will see delivery on time. तो अपटेक के सीईओ का ये दावा है और ये सबसे बड़ी बात वो ट्रेंड बदलने की बात कर रहे हैं। उनका कहना बात दिल्ली की नहीं, हम देश के कई हिस्सों में जाएंगे और 70-80 मंजिला बिल्डिंग में रहने की आदत हिंदुस्तान के लोगों को हम डलवा देंगे। नहीं, अच्छी बात है अगर डलवा देंगे। इंडिया देखिए एक डेवलपिंग कंट्री है, मॉडर्न कंट्रीज के साथ वो बीट कम्पीट करना चाहता है। इंटरनेशनल आप देखेंगे 100-150 इमारत की बिल्डिंग्स होती हैं। हम भी चाहते हैं कि ऐसी बिल्डिंग्स यहाँ पे आएँ, लेकिन उसके बाद के जो इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड चीज़ें हैं
वो चीज भी वो तो मतलब वो किसी प्राइवेट कंट्रोल में नहीं है, दैट इज इन द कंट्रोल ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट्स, तो उनको भी उसके असल स्टोरी के लिए इक्विप्ड होना पड़ेगा। तो काफी चैलेंजेस हैं, देखते हैं अब वो चैलेंजेस किस हिसाब से वो करते हैं। बाकी कंस्ट्रक्शन में उनकी एक्सपर्टीज है, उन्होंने ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाए हुए हैं। हम एज एन इंडियन, एज एन मॉडर्न इंडियन, हम भी चाहते हैं कि अच्छी अच्छी चीजें आए, मतलब यूनिक चीजें आए इंडिया में, बट समहाउ चैलेंजेस हैं, लेकिन वो सुविधा बने, बोझ ना बन जाए। हाँ बिल्कुल जी सुरेश। देखिए, जिन कंट्रीज में ये हाई राइज बिल्डिंग चल रही हैं, दुबई है या सिंगापुर है, छोटे कंट्रीज हैं, पर कैपिटा इनकम बहुत हाई है, छोटा एरिया है, पॉपुलेशन देश इतना बड़ा है भारत, उनमें पर कैपिटा जो एरिया है, पर कैपिटा इनकम की बिल्कुल मैच नहीं करती स्ट्रेटजी से। आज से 50 साल के बाद ये संभव हो सकता है, आज की डेट में नहीं लगता है। जी, एक कॉलर हमारे साथ रोहिणी से जुड़े, एसडी सिंह। सिंह साहब सवाल पूछिए। हेलो जी, सवाल पूछिए। हाँ नमस्कार सर। जी नमस्कार। जी, आपकी आवाज स्पष्ट नहीं आ रही, आप दो आप फिर से कोशिश करें कॉल करने की, फिलहाल आपकी आवाज स्पष्ट नहीं आ रही। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी सवाल जवाब का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए दिल्ली आज तक। बिग बॉस के घर की तरफ